हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का नाम है ऑल इन वन। वीडियोस देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटे को बजाना नहीं भूले। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, मेरे आलिनोन चैनल पे आपका स्वागत है। मैं आज आपको ब्लूटूथ की अनबॉक्सिंग बताऊंगा, जो कि हम कार में ब्लूटूथ को यूज़ में ले सकते हैं और इस ब्लूटूथ डिवाइस को हम ईयरफोन में ले सकते हैं। जिस ऑडियो केबल में 3.5 mm का जैक पॉइंट है, उसमें हम इस ब्लूटूथ डिवाइस को यूज़ में ले सकते हैं, चाहे कोई सा भी 3.5 mm का जैक पॉइंट हो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें, ताकि मैं ऐसी नई वीडियो, अनबॉक्सिंग एंड कॉमेडीज ऑल इन वन वीडियोस लाता हूँ। धन्यवाद। इस ब्लूटूथ डिवाइस की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट में नीचे दे दूँगा, तो आप इसे वहाँ पे जाके लिंक पे क्लिक करके आप इसे परचेज़ कर सकते हैं।